This is CNN Breaking News. मेरा नाम है मनु और स्वागत है आपका श्वेता दर्पण न्यूज चैनल में। इस चैनल के माध्यम से आपको समाज, संस्कृति, विभिन्न प्रकार के घटनाक्रम की जानकारी उपलब्ध कराई जाती है। हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को प्रेस कीजिए। ब्यूरो चीफ कोमल की रिपोर्ट लखनऊ से। मेडिकल स्टोर पर अब नहीं मिलेंगी खांसी, बुखार, बदन दर्द की ये 14 दवाएं, सरकार ने लगाया बैन। सरकार ने निमोसोलाइट और घुलनशील पैरासीटामोल गोलियों एवं क्लोरोफेनिमाइड, मेटेन तथा कोडीन सिरप सहित 14 एफडी दवाओं पर प्रतिबंध लगा दिया है। इसने कहा कि इन दवाओं का कोई चिकित्सा औचित्य नहीं है और ये लोगों के लिए जोखिम भरी हो सकती हैं। फिक्स डोज कॉम्बिनेशन वाली इन दवाओं पर प्रतिबंध लगाने के बारे में केंद्रीय स्वास्थ्य मंत्रालय ने शुक्रवार को अधिसूचना जारी की। विशेषज्ञ समिति की सिफारिशों के बाद यह कदम उठाया गया है कि विशेषज्ञ समिति ने कहा कि इस एफडीसी का कोई चिकित्सा औचित्य नहीं है और एफडीसी से मानव के लिए जोखिम भरी शामिल हो सकती हैं। इसलिए बड़े जनहित में औषधि एवं प्रशासन सामग्री अधिनियम 1940 की धारा 26A के तहत इस एफडीसी के विनिर्माण, बिक्री या वितरण पर रोक लगाना आवश्यक है। एफडीसी दवाएं वे होती हैं जिसमें एक निश्चित अनुपात में 2 या 2 से अधिक सक्रिय औषधीय सामग्री का मिश्रण होता है। वर्ष 2016 में सरकार ने 144 दवा संयोजन के निर्माण, बिक्री और वितरण पर प्रतिबंध लगाने की घोषणा की थी। यह घोषणा सुप्रीम कोर्ट के आदेश पर गठित एक विशेषज्ञ समिति के यह कहने के बाद की गई कि संबंधित दवाएं बिना वैज्ञानिक डेटा के रोगियों को बेची जा रही हैं। इस आदेश को विनिर्माणियों ने अदालत में चुनौती दी। वर्तमान में प्रतिबंधित की गई 14 एफडीसी प्रतिबंधित 344 दवाओं के संयोजन का हिस्सा हैं। धन्यवाद।